आज के टाइम में पढ़ाई के साथ साथ किसी स्किल का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपने अच्छी अच्छी डिग्रियां भी ली हैं और अगर आपके अंदर कोई स्किल्स नहीं है तो वो डिग्रियां बेकार चली जाती हैं। इसलिए आपके पास एक स्किल्स तो ऐसा होना चाहिए जिसमें आप बिल्कुल परफेक्ट हो और अच्छे से आप काम कर सकें। स्वामी विवेकानंद ने कहा था कि यू आर द क्रिएटर ऑफ योर ऑन डेस्टिनी, यानी आप अपने दिमाग के खुद क्रिएटर हैं। हर दिन एक नई सुबह होती है और पूरे दिन का लीडर जो होता है वो मॉर्निंग होती है। यानी हमारे दूसरे शब्दों में कहा जाए तो हम बोलते हैं कि बोल देते हैं कभी कभी कि जी किसका मुंह देख लिया पूरा दिन खराब जाएगा, ऐसा ही बोलते हैं हमारी लोकल लैंग्वेज में। तो किसी का मुंह देखने से दिन के ऊपर बात चली जाती है, लेकिन अपनी सोच के ऊपर भी तो डिपेंड होना चाहिए कि हमारी सोच कैसी है। यानी हमारी सोच के ऊपर सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। अगर आप अपने वर्तमान को सही रखते हैं तो आपका फ्यूचर अपने आप सही होगा। अगर आपका वर्तमान सही नहीं होगा तो आपका फ्यूचर कभी सेट नहीं हो सकता, क्योंकि अगर चीज़ों को आप कैच कर सकते हैं वो वर्तमान में कैच कर सकते हैं, ना कि पास्ट से। अगर आपने वर्तमान को कैच किया तो फ्यूचर को आप अपने आप कैच कर लेंगे, वो अपने आप इजीली आ जाएगा, क्योंकि वर्तमान आपका परफेक्ट है। जो कि रनिंग में है तो वर्तमान आपका परफेक्ट है। इसलिए चीज़ों को मेंटेन करना सीखो, टाइम को कैच करना सीखो। ये चीज़ें बार बार मुड़कर नहीं आती हैं। जो आपके पूरे दिन का लीडर है वो मॉर्निंग है, तो मॉर्निंग से आप एक पॉजिटिव वाइब्स लेकर चले। नेगेटिव होता है एक आपको बेस्ट लर्निंग देकर जाता है, उस बेस्ट लर्निंग को कैच करो, दोबारा से उसी के ऊपर वर्क करके दोबारा कैच करो। चीज़ें अपने आप सेट आती हैं, क्योंकि हार के बाद ही जीत आती है। वो कहते हैं कि एक चीज़ कहूँगी मैं कि कभी सुना है कि मुर्दों के दुश्मन होते हैं? नहीं होते हैं ना। तो अगर आपके भी दुश्मन नहीं हैं तो समझ लो कि आप भी एक मुर्दा है। अगर आपका कोई दुश्मन नहीं है, शत्रु नहीं है, तो फिर आप भी मरे हुए हैं। इसलिए दुश्मनों का अपने आसपास होना ज़रूरी है। आप अपना कर्म करिए, जो आप कर रहे हैं सही कर रहे हैं। यू आर द बेस्ट फॉर योर सेल्फ। आप ये मानकर चलो सब अच्छा होगा, लेकिन अपने वर्तमान को कैच करके रखें, अपनी मॉर्निंग को स्ट्रांग रखिए, पूरा दिन अपने आप स्ट्रांग होगा।